राम रसवाणी हमारे संग सुने राम कहानी। सोमर पवन सुत पावन नामो, अपने बस कर राखे रामो। देव धनुज नर नांग खग, प्रेत पितर गंधर्व। बंधु किन्नर रजनि चर, कृपा करऊँ अब सर्व। सोमर पवन सुत पावन नामो, अपने बस कर राखे रामो। फिर मैं समस्त देवता दानव नर नार पक्षी प्रेत पितर गंधर्व और किन्नर तथा राक्षस आदि सबकी वंदना करता हूँ कि सब लोग मुझ पर कृपा करें। आकर 4,84,000 जात जीव जल थल नववासी। सिए राम मैं सब जग जानी, करऊँ कर प्रणाम जोर जोग पानी। इस प्रकार जो 4 खान के जरायुज, अंडज, स्वेदज, उद्भज कुल 84 लाख जीव जल थल और आकाश में रहते हैं। मैं उस सारे संसार को सीता राम जान दोनों हाथ जोड़कर प्रणाम करता हूँ। जान कृपा कर किन्नर मोह, सब मिल कर चढ़ चल छो। निज बोध बल भरोसे मोह नाही, ताते विनय करऊँ सब पाही। मुझको सब लोग अपना दास जानकर छल छोड़ और एक साथ मिलकर मेरे ऊपर कृपा करें, क्योंकि मुझे अपनी बुद्धि के बल का कुछ भी भरोसा नहीं है। इसी से आप सब लोगों से विनय करता हूँ, करन चाहूँ रघुपति गुण गा। लगो मत मोर चरत अब गा, सूझ नय कहो अंग पाऊ। मन मत रंग के मनोरथ राओ। मैं श्री रामचंद्र जी के गुणों की गाथा करना चाहता हूँ, अर्थात रामायण लिखना चाहता हूँ, पर मेरी बुद्धि बहुत छोटी है और श्री रामचंद्र जी का चरित्र अति अथाय है। इससे मुझे कोई अंग और अन्य उपाय नहीं सूझता। काव्य के अनेक अंग हैं, जिसमें मुझे एक का भी ज्ञान नहीं है, क्योंकि मेरी बुद्धि तो महादरिद्र है और मनोरथ राजा के समान है। मत अत नीच ऊँच रुच आछी, चहिया मैं जग जुरहि न छाछी। छमी है साजन मोर ठठाई, सुन है बाल वचन मन लाई। मेरी बुद्धि तो अत्यंत नीच है और इच्छा बहुत बड़ी है। अच्छा तो अमृत ही है और यहाँ जगत में छाछ मट्ठा भी नहीं मिलता, तब कैसे बने। इस कारण सज्जन पुरुष मेरी इस दृढ़ता को क्षमा करेंगे और मुझ बालक की बात को मन लगाकर सुनेंगे। जो बालक कहे तो तरो बाता, सोनाए मोदत मन पेत और माता। हंसे आए कूर कोटल को बिचारी, जे पर दोसन भूषण धरे। जैसे बालक की तोतली बातों के कहने पर उसे माता और पिता मन लगाकर सुनते हैं, उसी प्रकार मेरी कविता को बालकपन के समान जानकर आशा है लोग श्रवण करेंगे, पर उसमें जो पराये दोषों का भूषण धारण करने वाले क्रूर, कुटिल और कुविचारी हैं, वे तो हंसेंगे ही। निजी कवेत कहें लांग ननी का, सरस हो अथवा तो फीका। जे पर बनत सोनत हरसाई, ही ते बर पुरुष बहुत जग नाही। ये तो अपनी कविता के किसे अच्छी नहीं लगती, चाहे वह सरस हो अथवा निरी फीकी, परंतु जो पराये की रचना सुनकर प्रसन्न होते हैं, ऐसे उत्तम पुरुष संसार में अधिक नहीं है। जग बाहो नर सर सर सम भाई, जे निज बाड़ बढ़ाए जल पाए। साजन सकृत सिंधु सम कोई,
देख पूरे विधो बड़ा जोई। हे भाई, संसार में नदी और तालाब के समान ऐसे बहुत से मनुष्य हैं जो जल को पाकर अपनी बाढ़ से बढ़ जाते हैं। ऐसे पुण्यात्मा और सज्जन समुद्र के समान कोई कोई हैं जो कि पूर्ण चंद्रमा को देखकर बढ़ते हैं। सोमर पवन सुत पावन नामो अपने बस कर राखे रामो। बाघ छोटे अबला सो बड़ो कराओ एक विश्वास। पिह सुख सुन सुजन सब खल कर हैं उपहास। सोमर पवन सुत पावन नामो अपने बस कर राखे राम। मेरा भाग्य तो छोटा है और अभिलाषा बड़ी है, किंतु एक विश्वास है कि सज्जन पुरुष मेरी बातें सुनकर सुख पावेंगे और दुष्ट लोग हंसी करेंगे। खल परिहास होए हित मोरा काक कहाँ कल कांठ कठोरा। हंसाए बकदाद और चात कही हंसाए मेलन खल विमल बत कही। परंतु दुष्ट जनों की हंसी और निंदा से मेरा हित ही होगा, क्योंकि कौवे कोयल के कंठ को कठोर ही कहते हैं। इसी प्रकार हंस को बगला और पपीहे को मेढक भी हंसते हैं। ऐसे ही मलिन स्वभाव वाली इस सुंदर वार्ता की हंसी करेंगे। कवि ते रस के ना राम पद नेहू तेन कहे सुख दे हास रसेहू। भाषा बनत भोर मत मोरी हंसबे जोगे हंसे नहीं खोरी। फिर जो लोग कविता के रस के रसिक नहीं हैं और जिनका श्री रामचंद्र जी के चरणों में स्नेह नहीं है, उनको तो यह हास्यरस युक्त होकर सुख देने वाली है। एक तो वह कविता भाषा में हो रही है, दूसरी मेरी बुद्धि हो रही है, इससे यह हंसने ही योग्य है। तब यदि कोई हंसे तो क्या अनुचित है। प्रभुपद प्रीत न समझे सामुझुनी की तेन कथा सुन लागे फीकी। हरे हरे पद रत मत न कुत की तेन कहो मधुर कथा रघुबर की। क्योंकि जिनका भगवान के चरणों में प्रेम नहीं है और समझ अच्छी नहीं है, उनको तो यह कथा सुनकर फीकी ही लगेगी। परंतु जिनको श्री रामचंद्र जी और श्री महादेव जी के चरणों में प्रेम है और जिनकी बुद्धि कुतर्क वाली नहीं है, उनको श्री रामचंद्र जी की यह कथा अवश्य मीठी लगेगी। राम भगत भूषित जिय जाने सोने आए सुना सुजन सराय सुपावानी। कवि न हो नहीं वचन प्रवीणु सकल कला सब वेद्यहीनु। मुझे आशा है कि मेरी कविता को राम भक्त से अलंकृत जानकर सज्जन लोग हृदय से सुंदर वाणी से प्रशंसा करेंगे, क्योंकि ना तो मैं कवि हूँ और ना बोलने में चतुर और सब प्रकार की कलाओं से भी रहित हूँ। आखर अर्थ अलंकृत नाना छंद प्रबंध अनेक विधाना। भाव भेद रस भेद अपारा काव्यत दोष गुण विविध प्रकारा। इतना अवश्य जानता हूँ कि काव्य में शब्द अर्थ और अलंकार नाना प्रकार के होते हैं और छंद प्रबंध भी अनेक प्रकार के होते हैं और उसमें भाव भेद और रस भेद भी है तथा काव्य के दोष और गुण अनेक प्रकार के होते हैं। काव्यत विवेक एक नहीं मोरे सत्य कालक कागद कोरे। परंतु क्या कहूँ, मुझ में तो काव्य का एक भी ज्ञान नहीं है, केवल कोरा कागज सामने है, इस पर लिखकर सत्य कह दे रहा हूँ।
सोमवार पवन सुत पावन नामु, अपने बस कर रखे रामू। बनत मोर सब गुण रहते, बेस विदित गुण एक। सो विचार सुन है सुमत, जिनके बिमलो विवेक। सोमवार पवन सुत पावन नामु, अपने बस कर राखे रामू। यद्यपि मेरी कविता समस्त गुणों से रहित है, तो भी इसमें संसार विदित एक गुण अवश्य है। यह विचार का जिनको निर्मल ज्ञान है, ऐसे सज्जन मनुष्य सुनेंगे ही। आहे माहे यही माहे रघुपति नाम उदारा, अति पावन पुराण श्रुत सारा। मंगल भवन अमंगल हारे, उमा सहित जय जपत पुरारी। इसमें उदार श्री रामचंद्र जी का नाम है, जो बड़ा पवित्र और वेदों पुराणों का सार है। यह नाम मंगल का घर है और अमंगलों को हरने वाला है। जिसको की पार्वती सहित महादेव जी जपा करते हैं। भानत चैत्र सुकब कृत जो, राम नाम बिन सोए न सो। विबोध विधो वेदनी सब भांत सवारी, सोए ना बसन बिना बरो नारी। मेरा ऐसा ख्याल है कि चाहे कोई कैसी भी सुकवि की बनाई हुई विचित्र कविता क्यों ना हो, वह भी राम नाम के बिना शोभा नहीं पाती। जैसे चंद्रमुखी स्त्री चाहे जितने भी भले प्रकार से श्रृंगार क्यों ना कर ले, पर बिना वस्त्रों के उसकी भी शोभा नहीं होती। सब गुण रहित कुकर्म कृतो बानी, राम नाम जैसे आंके तो जानी। सादर कहाँ सुनाए बुधुताई, मधुकर सरस संत गुण ग्राही। इसके विपरीत कैसे भी कुकर्मी की बनाई हुई गुण रहित कविता क्यों ना हो, यदि उसमें राम नाम अंकित है तो बुद्धिमान और पंडित जन उसी को आदर सहित कहते और सुनते हैं, क्योंकि सत्पुरुष तो मधुकर भौरे के समान गुण का ग्रहण करते हैं। यद्यपि कवित रसे कहु नाहि, राम प्रताप प्रगट यह माही। सोई भरोसे मोरे मन आवा, काहे न सुसंग बड़ापन पावा। यद्यपि मुझ में काव्य का एक भी गुण नहीं है, तो भी इसमें श्री रामचंद्र जी का प्रताप प्रकट है। यही भरोसा मेरे मन में है, क्योंकि अच्छी संगत को पाकर कौन बड़ा नहीं हो जाता। धूमाओ तजाहे सहज करवाई, अरगो प्रसंग सुगंध बसाए। भनत देश वस्तु भलो बरुनी, राम कथा जग मंगल करनी। जैसे धूमे का स्वभाव कड़वा होता है, पर अगर प्रसंग से वह भी अपनी कड़वाई छोड़ सुगंधित हो जाता है, इसी प्रकार मेरी कविता बहुत भद्दी तो है, किंतु इसमें संसार का मंगल करने वाली श्री रामचंद्र जी की कथा रूपी उत्तम वस्तु का वर्णन किया है। मंगल करन कलमल हरन, तुलसी कथा रघुनाथ की। गत कूर कविता सरस की, ज्यों शरत पावन पाथ की। प्रभु सुजसु संगत बनत भल होयं, सुजन मन भावनी। भवो अंग भूत मसान की, समरत सुहावन पावनी।
श्री तुलसीदास जी कहते हैं कि श्री रघुनाथ जी की कथा मंगल करने वाली और कलयुग के पापों को नाश करने वाली है। इस कविता रूपी नदी की गति टेढ़ी तो है, किंतु गंगा जी की तरह परम पवित्र है। यह प्रभु श्री रामचंद्र जी के सुंदर यश की संगति से अच्छी हो जाएगी और सत्पुरुषों के मन को वैसे ही अच्छी लगेगी जैसे शमशान की विभूति पवित्र होते हैं, परंतु वही श्री महादेव जी के शरीर में लगकर स्मरण करने योग्य सुंदर और पवित्र हो जाती है। सोमारे पावन सोत पावन नामो अपने बस कर राखे राम। प्रिय प्रिय लागा है अत सब मम भनत राम जस सांग। दारो विचारो की कराई को बंद है मलय प्रसंग। श्री रामचंद्र जी के यश के संग से मेरी यह कविता सबको प्यारी लगेगी, क्योंकि चंदन के निकटवर्ती काठ का विचार कोई नहीं करता और वह भी मलय के संगत से वंदनीय माना जाता है। श्याम सुरभ पय बेसदयत गुनद करं सब पान। गिरा ग्राम सिय राम जस गावह सुनह सुजान। सोमर पवन सुत पावन नामो अपने बस कर राखे रामो। जैसी काली गौ का दूध लाभदायक समझकर लोग पीते हैं, ऐसे ही मेरी भाषा गमारू तो है, परंतु श्री सीताराम जी का यश होने से ज्ञानी जन इसे गावेंगे और सुनेंगे। सोमर पवन सुत पावन नामो अपने बस कर रखे रामो। लखन सिया रामचंद्र शंकर हरि ओम। जय जय सिया राम। संकट मोचन कृपा निधान। जय जय सीताराम। सियावर रामचंद्र की जय।